बाहर से इनोवा है लेकिन अंदर से तो ये एक प्राइवेट जेट से भी ज्यादा लग्जरी है। ऐसी गद्देदार सीट जिसको एक बटन से कंप्लीट एडजस्ट कर सकते हो और सामने लगा ये 32 इंची का टीवी पूरा सिनेमा हॉल वाला फील देता है। काम करने के लिए पावर सॉकेट, वायरलेस चार्जिंग, आराम करने के लिए रिक्लाइनिंग सीट और उसमें लगा ये मसाजर। साथ ही पैक लगाने के लिए फ्रिज भी मिलता है और अंदर की चीजें बाहर कोई ना देख पाए इसके लिए सारे दरवाजों पे कर्टन्स भी मिलते हैं जिनको एक बटन से क्लोज कर सकते हो और एक बटन से ओपन। खास बात तो ये है कि ये